जय हिंद प्यारे साथियों। रोजगार विद अजय यूट्यूब चैनल पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। और इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूं आप सभी के साथ में आईटीबीपी हेड कांस्टेबल की वैकेंसी के बारे में। देखो, इसके फॉर्म भरना शुरू हो चुके हैं और इसकी लास्ट डेट नेक्स्ट मंथ जुलाई के महीने में है। तो यहाँ पर मैं आपके साथ इस वैकेंसी के संबंध में जो भी आपके डाउट हैं उनके ऊपर बिल्कुल फुल डिटेल से ऑथेंटिक सोर्सेज के बेसिस पर मैं आपके साथ डिस्कस करने वाला हूँ। यहाँ पर हम बात करने वाले हैं सबसे पहला क्वेश्चन कि जो आईटीबीपी हेड कांस्टेबल की जो वैकेंसी होती है उसका फिजिकल होता है, तो फिजिकल में इसमें क्या क्या होता है, मेडिकल में क्या क्या होता है, रेस कितनी होती है, इसको लेकर आपके जितने भी क्वेश्चन हैं उन सभी को यहाँ पर हम क्लियर करने वाले हैं। इसका सिलेक्शन प्रोसीजर क्या है, आईटीबीपी के अंदर आप यदि आप अप्लाई करना चाहते हो, फॉर्म आप एलिजिबल हो, तो इसका सिलेक्शन प्रोसीजर क्या रहने वाला है, इसका एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है, इसमें कौन कौन कैंडिडेट हैं जो इसके योग्य हैं। यदि आप आईटीबीपी में हेड कांस्टेबल के पद पर सेलेक्ट हो जाते हो तो आपको वहाँ पर क्या काम करना पड़ेगा, आपको गवर्नमेंट के द्वारा कौन कौन सी सुविधाएं दी जाएंगी, आपकी सैलरी क्या रहेगी, आपका एज लिमिट क्या है यहाँ पर, साथ ही साथ इसका जो एग्ज़ाम पेपर होने वाला है, जो आपका रिटर्न टेस्ट होने वाला है, उसमें आपका सिलेबस क्या रहने वाला है, साथ ही साथ जो यहाँ पर आपकी टाइपिंग होने वाली है उसमें क्या सिस्टम होने वाला है, इंग्लिश टाइपिंग होगी या हिंदी होगी या दोनों होंगी तो उसकी स्पीड कितनी रखी जाएगी। तो इस तरीके से इस वैकेंसी के संबंध में आपके जितने भी क्वेश्चन है ना, हर एक क्वेश्चन का यहाँ पर हम समाधान करने वाले हैं। ठीक है, बिल्कुल ऑथेंटिक सोर्सों के बेस पर। तो अब हम चलते हैं इस वीडियो की ओर। अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो एक बार इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, क्योंकि इस चैनल का मेन टारगेट केवल जॉब से अपडेट करना है आपको। पूरे भारत में यदि कहीं भी कोई भी सरकारी नौकरी का नोटिफिकेशन निकलता है तो इस चैनल के माध्यम से आपको रिसेंटली अपडेट किया जाएगा। साथ ही साथ यदि कोई भी वैकेंसी निकलती है उसमें आपको कितनी सैलरी मिलेगी, उसका सिलेक्शन प्रोसीजर क्या है, उसका एग्ज़ाम वगैरह क्या होगा, कब होगा, इस तरीके के जो भी आपके तमाम क्वेश्चन बनते हैं ना उन सभी को यहाँ पर क्लियर किया जाता है। जैसे इस वैकेंसी के संबंध में हम जल्द ही वीडियो लाने वाले हैं कि आपको यहाँ पर सैलरी कितनी मिलेगी, बिल्कुल हम डिटेल से डिस्कस करेंगे। जब आप रिटायरमेंट लेके आओगे तब आपकी सैलरी कितनी रहेगी, आपको कौन कौन से प्रमोशन मिलेंगे यहाँ पर। साथ ही साथ यहाँ पर इसमें आपका काम क्या क्या करना पड़ेगा, इसका फिजिकल कब होगा, तो इस तरीके के जो भी क्वेश्चन है ना उन सभी का यहाँ पर हम बिल्कुल इन्फॉर्मेशन आपको देते रहेंगे। तो अब हम चलते हैं, सबसे पहले मैं आपको जो इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन है और उसमें जो पोस्ट हैं उनकी ओर लेके चलता हूँ। देखो, यहाँ पर हेड कांस्टेबल की वैकेंसी है, तो इसमें दो तरीके से वैकेंसी निकली है। एक वैकेंसी निकली है डायरेक्ट एंट्री और एक है उन कैंडिडेटों के लिए जो ऑलरेडी आईटीबीपी में हैं। भाई, जो लोग ऑलरेडी आईटीबीपी में हैं उनके लिए यहाँ पर टोटल 90 पोस्ट है, जिसमें जनरल की 74 है, एससी की 8 है और एसटी की 8 है। ठीक है, और डायरेक्ट रिक्रूटमेंट है, मतलब जो कैंडिडेट आईटीबीपी में नहीं है, जो डायरेक्टली यहाँ पर फिजिकल देकर पूरा प्रोसेस करके और एक न्यू कैंडिडेट के रूप में यहाँ पर सेलेक्ट होंगे, तो उनकी है टोटल 158 पोस्ट। ठीक है, तो ये तो पोस्ट सारी सारी उन कैंडिडेटों के लिए हैं जो आईटीबीपी में ऑलरेडी हैं, और ये पोस्ट हम सभी उन कैंडिडेटों के लिए जो अभी बेरोजगार हैं, जिनके पास अभी किसी तरीके का कोई रोजगार नहीं है, उन सभी कैंडिडेटों के लिए ये पोस्ट है। अब यहाँ पर मैं बात करूँ तो देखो, मेल की है यहाँ पर 135 पोस्ट और फीमेल की है यहाँ पर 23 पोस्ट, टोटल हो रही है इस तरीके से 158 पोस्ट। तो ये तो था वैकेंसियों के बारे में। अब यहाँ पर इसमें हम एक एक टॉपिक पर डिस्कस करेंगे। देखो, सबसे पहले तो आपको बताऊं, ये एक सेंट्रल गवर्नमेंट की जॉब है और यहाँ पर जो सैलरी है वो सेंट्रल गवर्नमेंट के रूल रेगुलेशन के अकॉर्डिंग मिलेगी, तो बहुत अच्छी खासी सैलरी मिलेगी आपको। ठीक है, आप स्टेट की तुलना में तो बहुत ही अच्छी खासी सैलरी मिलती है। टोटल पोस्ट मैंने अभी आपको बता दिया। यहाँ पर जो आपका पे लेवल है वो फिलहाल में चौथा रहने वाला है। पे मैट्रिक्स है जो 25,500 से लेकर 51,100 रुपये तक रहेगा।
7th CPC के अकॉर्डिंग। तो ओवरऑल मैं एक शब्द में कहूँ तो भाई साहब बहुत ही अच्छी खासी सैलरी मिलने वाली है आपको यहाँ पर। अब यहाँ पर हम बात करें एप्लीकेशन फ़ी के बारे में, तो एप्लीकेशन फ़ी यहाँ पर आपकी ओनली 100 रुपये रहने वाली है। उसके बाद हम बात करें सिलेक्शन प्रोसीजर का, कि आपका यहाँ पर सिलेक्शन किस तरीके से होगा। देखो इसमें क्या होगा, और एग्ज़ाम देते होंगे आप, तो उनमें क्या होता है, पहले रिटन होता है, फिर उसके बाद फिजिकल होता है। इसमें क्या होगी, सबसे पहले आपकी रनिंग होगी, ठीक है, रनिंग होगी। अब रनिंग कितनी होगी मैं आगे बताने वाला हूँ आपको। फिर आपका हाई जंप होगा, ऊंची कूद होगी। फिर आपकी लॉन्ग जंप होगी, लंबी कूद होगी। फिर आपका रिटन टेस्ट होगा, वेट वगैरह आपका माप लिया जाएगा, ठीक है। फिर आपका क्या होगा, रिटन टेस्ट होगा। रिटन टेस्ट के बाद आपका स्किल टेस्ट होगा। स्किल टेस्ट में आपकी टाइपिंग होगी, हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में आपकी टाइपिंग होगी। हिंदी में कितनी स्पीड चाहिए, इंग्लिश में कितनी स्पीड चाहिए, मैं आगे आपको बता दूंगा। फिर आपका डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन होगा, फिर आपका मेडिकल होगा, और लास्ट में फाइनल रिजल्ट आएगा, और फिर आपका यहाँ पर सिलेक्शन हो जाएगा। तो ये था इसका एक सिंपल सा प्रोसीजर सिलेक्शन का। जैसे आपका यहाँ पर सिलेक्शन हो जाएगा तो आपके यहाँ पर 6 महीने की ट्रेनिंग होगी। ट्रेनिंग के बाद में आपको अलग अलग डिपार्टमेंट दिए जाएंगे, बहुत सारे डिपार्टमेंट दिए जाएंगे। और ध्यान रहे, देखो IT BPO इनमें क्या होता है कि जो एक तो GD के कैंडिडेट होते हैं जो ऑन बाउंड्री पर एक शब्द में हम कहें जो ओवरऑल बंदूक वगैरह लेकर घूमते हैं, या फिर जो युद्ध करने का काम करते हैं, ठीक है। और एक होते हैं ऑफिस का काम करने वाले लोग जो केवल कागजों का काम करते हैं। लेकिन जो लोग कागजों का काम करते हैं ना, उनको भी बंदूक चलाना सिखाया जाता है, उनको भी हथियार चलाना सिखाया जाता है। जब ज़रूरत पड़ती है तो उन लोगों को भी बॉर्डर पर उतार दिया जाता है, ठीक है। तो जो ITBP में हेड कांस्टेबल बनेंगे उनको सबसे पहले तो बताऊं मैं, बंदूक चलाने से लेकर पेन का जो ऑफिस का काम है दोनों को दोनों सिखाया जाएगा। बंदूक चलाना भी सिखाया जाएगा, लड़ाई लड़ना भी सिखाया जाएगा, और उनको ऑफिस का काम भी सिखाया जाएगा। लेकिन यदि हम मेनली इनके काम की बात करें, ये बॉर्डर पर इनका जो काम रहेगा लड़ाई लड़ने का या बंदूक चलाने का, ये तो केवल इमरजेंसी कंडीशन में होता है। इमरजेंसी कंडीशन में इनको यूज लेते हैं। बाकी जो आप यदि हेड कांस्टेबल बनोगे ना, तो आपको सबसे मेन काम करना होगा, ऑफिस वर्क करना होगा आपको, ठीक है। आपको बंदूक चलाने का काम नहीं करना पड़ेगा, आपको लड़ाई लड़ने का काम नहीं करना पड़ेगा, आपको केवल ऑफिस वर्क करना पड़ेगा, जिसमें आप फाइलों का काम करेंगे, किसको कितनी सैलरी मिल रही है, कहाँ से कितना बजट आया, किस में कितना बजट खर्च हो रहा है, कौन रिटायरमेंट लेके जा रहा है, कौन नई ज्वाइनिंग कर रहा है। इस तरीके के जो भी तमाम काम हैं वो आपको करने के मिलेंगे। तो एक तरीके से मैं कहूँ ऑफिस की जॉब है ये, बिल्कुल AC की नौकरी है, शानदार नौकरी है, बिल्कुल भी पसीने की नौकरी नहीं है ये। ड्रेस का फोटो मैंने देखो थंबनेल में स्टार्ट में दिखा दिया था आपको, यहाँ पर मैं दिखा देता हूँ। आपका जो ड्रेस कोड है वो कुछ इस तरीके का रहने वाला है, ठीक है। अब यहाँ पर हम बात करें एज के बारे में। देखो एज के बारे में हम बात करें तो इनकी जो एज है ना, वो 18 से 25 के बीच में रहेगी। 18 से 25 के बीच में जो एज है वो जनरल कैटेगरी के कैंडिडेटों की है। किसकी? जनरल कैटेगरी के। और आपकी जो एज है वो 1/1/2022 से काउंट की जाएगी। जनरल कैटेगरी के कैंडिडेट जिनका जन्म 2/1/1997 से पहले हुआ था वो यहाँ पर एलिजिबल नहीं है, ठीक है। बाकी OBC SC ST के कैंडिडेटों को और EWS के कैंडिडेटों को यहाँ पर क्या दिया जाएगा, बिल्कुल आरक्षण दिया जाएगा। ध्यान रहे SC ST OBC EWS सभी को यहाँ पर गवर्नमेंट की पॉलिसी के अकॉर्डिंग रिजर्वेशन दिया जाएगा। एजुकेशन एलिजिबिलिटी की बात करें तो यहाँ पर केवल 10th पास आउट होना चाहिए, ठीक है। केवल 10th पास आउट, सॉरी 12th पास आउट, 10th नहीं 12th पास आउट। यहाँ पर केवल 12वीं पास आउट कैंडिडेट चाहिए। अब यदि स्किल टेस्ट के बारे में मैं बात करूँ, यहाँ पर देखो टाइपिंग होगी हिंदी इंग्लिश दोनों में। इंग्लिश की जो स्पीड है वो आपकी 35 वर्ड पर मिनट होनी चाहिए और हिंदी की स्पीड आपकी 30 वर्ड पर मिनट होनी चाहिए। अब यहाँ पर यदि हम फिजिकल के बारे में बात करें तो देखो मेल और फीमेल दोनों का अलग अलग तरीके से फिजिकल होता है। सबसे पहले हम हाइट की बात करें तो देखो मेल में फीमेल में इनको दो कैटेगरी में कर दिया, OBC जनरल SC और EWS भी ऐड कर लो यहाँ पर, और यहाँ पर भी EWS कर लो, ठीक है। और एक में कर दिया ST। अब यहाँ पर यदि हम हाइट की बात करें तो जनरल OBC SC
और EWS के जो मेल की हाइट है वो 165 सेंटीमीटर चाहिए। ST के कैंडिडेटों की 162.5 सेंटीमीटर चाहिए। चेस्ट की हम बात करें तो नॉर्मली 77 चाहिए, फुलाने के बाद 82 होनी चाहिए। ST के कैंडिडेटों की नॉर्मल चेस्ट है वो 71 चाहिए, फुलाने के बाद 76 होनी चाहिए। यदि हम फीमेल की बात करें तो जनरल, OBC, SC और EWS की फ़ीमेल की हाइट 155 सेंटीमीटर और ST की फ़ीमेल की हाइट 150 सेंटीमीटर होनी चाहिए। चेस्ट फीमेल की नहीं मापी जाती। अब यदि हम यहाँ पर बात करें रनिंग के बारे में, देखो रनिंग कॉमन होगी, किन की कॉमन होगी? मेल की एक रनिंग होगी, फीमेल की एक होगी। मेल और फीमेल की रनिंग को अलग अलग कैटेगरी में डिवाइड नहीं किया गया है। तो यदि हम बात करें मेल के बारे में तो मेल को 1600 मीटर की रेस करनी होगी 7.5 मिनट में और फीमेल को 800 मीटर की रेस कंप्लीट करनी होगी 4 मिनट 40 सेकंड में। हाई जंप के बारे में बात करें तो मेल को 3 फीट 6 इंच की जंप लगानी होगी ऊंची वाली, फीमेल को 3 फीट की ऊंची जंप लगानी पड़ेगी। लॉन्ग जंप के बारे में बात करूं तो फीमेल को यहाँ पर 9 फीट लंबी जंप लगानी होगी और मेल को यहाँ पर 11 फीट लंबी जंप लगानी होगी। ठीक है, मेल को 11 फीट लंबी जंप और फीमेल को 9 फीट लंबी जंप, जो आप नॉर्मली तरीके से कर सकते हो। फिजिकल बिल्कुल भी हार्ड नहीं है, यहाँ पर ध्यान रहे। ठीक है, देखो हर किसी का फिजिकल फेल नहीं होगा, ये आपको ध्यान में रखना है, क्योंकि 1600 मीटर के लिए 7.5 मिनट बहुत अच्छा खासा टाइम होता है। आर्मी में 5 मिनट के आसपास का टाइम दिया जाता है, उसमें बहुत सारे लोग पास कर देते हैं। तो टाइम की ओवरऑल बहुत ज़्यादा कमी नहीं रहेगी। जो कैंडिडेट थोड़ा सीरियस होकर फिजिकल करेगा उसका यहाँ पर फिजिकल हो जाएगा। अब यहाँ पर हम पेपर के बारे में बात करें। देखो पेपर के बारे में बात करें तो 100 क्वेश्चन आएंगे आपके यहाँ पर। 100 क्वेश्चन 100 नंबर के रहेंगे। 3 घंटे का आपको टाइम दिया जाएगा, जिसमें यहाँ पर आपको मैथ, रीजनिंग, जीके, इंग्लिश, कंप्यूटर, करंट अफेयर, इनके क्वेश्चन आएंगे यहाँ पर। ठीक है, बाकी सिलेबस जल्द ही जारी कर दिया जाएगा और जैसे सिलेबस जारी होगा मैं सिलेबस का फुल डिटेल वीडियो बनाऊंगा कि आप किस तरीके से किस में कितने क्वेश्चन आएंगे। यहाँ तक मैं यहाँ भी बात करूँगा कि मैथ रीजन के कितने क्वेश्चन आएंगे, जीके के कितने, इंग्लिश के कितने, कंप्यूटर के कितने, करंट अफेयर के कितने। इसके अलावा कोई भी जो अदर पोर्शन जोड़ा जाता है उसके ऊपर भी हम बात करेंगे। तो जैसे सिलेबस आएगा, सिलेबस के ऊपर मैं फिर से फुल डिटेल वाला वीडियो बनाऊँगा और फिर उसके ऊपर हम चर्चा करेंगे। ठीक है, और अब हम बात करें किसके बारे में, लास्ट डेट के बारे में। तो यहाँ पर लास्ट डेट है 7 जुलाई 2022। 7 जुलाई को आप 11:59 PM तक फॉर्म अप्लाई कर सकते हो। ठीक है, तो अब आपके सारे के सारे डाउट क्लियर हो गए होंगे। फिर भी यदि आपका कोई डाउट बचा हुआ है तो आप कमेंट सेशन में कमेंट करके ज़रूर पूछें। मैं 100% बिल्कुल ऑथेंटिक जानकारी के साथ आपका डाउट क्लियर करने की कोशिश करूंगा। साथ ही साथ आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हो, वीडियो आपको हेल्पफुल लगा हो, अच्छा लगा हो, तो प्लीज़ लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और आपके जितने भी जिगरी दोस्त हैं सभी के साथ शेयर करें। बहुत बहुत धन्यवाद आपको देखने के लिए। थैंक्स बाय मेरे प्यारे साथियों।